ज्यादा जूम कर, बस थोड़ा सा कम कर। पूरी बिल्ली है, दूध की भी है यार, दूध भी है ना, बस सब पीछे कर ले। इतना भी ना, थोड़ा सा इसके नजदीक कर। गानी गानी आँख करके देख रही है। ना ना नो, कैसे पीती है बिल्ली? वो देखा दिया उसकी, वो अपनी मुंह जुबान लगा रही है। अच्छा जल्दी से मेरे लिए चप्पल ले आ। ऊपर नहीं जाना, इधर इसके ऊपर से नहीं जाना, सिवाय मेरे और कोई नहीं ऊपर जाएगा। वो खत्म होने वाला है। और पीने नहीं, और नहीं बजाना। और पीने रोज हमारे घर आएगी अब, है ना? मेरे शेरों और पीने, और हमारे शेरों और पीने, हमारी शेरा मैं इसको एडिट करके देख दूंगा। इसको हम अपने उस पर डालेंगे। हाँ यही तो करना है, थोड़ा सा ऊपर कर। बिल्ली पूरी है यार, उसका मुंह बाल पूरी है, तुम करके चलेगी यार भी करना। कोई दिखाओ दे, हमने हाथ उसके हाथ लगा के दे। नहीं मैंने उसका नहीं। ओ यार उसका वीडियो दे, वीडियो बना ले उसको। वो पी लिया, हश भगा दूं? नहीं अरे वो बैठी रहने की पूरी ताई को दिया। और पीने, और पीने तक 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 अब नहीं जाएगी। ना यार, और ऊपर ना नहीं। अब मैंने कहा था तू आगे क्या तो गई है, तेरे से डर रही है वो। आजा ले ले आपने देखा और कोई ना है मेरे अलावा, कोई ना है। हाँ जी, देखा मैंने टीम की। चल भाई देख मैंने टीम की भी है ना। माँ तो आज की वीडियो में बस इतना ही, क्योंकि आज हमने बिल्ली को पानी पिलाया है और दूध पिलाया है, इसलिए आज की वीडियो में इतना ही। आपसे मिलते हैं अगले दिन। अलविदा, बाय बाय। वो देखा मैंने बिल्ली